खेलने के आसपास छुप रही है, अम्मा मार के छुपती है। हाँ, उसको लग रहा है मैं उसको दिखाई नहीं दूंगी। पंजे से नहीं मारी है, उसको लग गई नहीं। चले गया देखने के लिए, पीछे गई ना वो। पंजा ना मार दिया उसको। हाँ। मर जाएगी ना। लो अरे कोको मार उसको, फटके दे कोको को, फट मारू। तुम लेते हो उसको। बोला लागू। लो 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 कैसे मार रही हो? मार मार तो क्या मार, मैं तेरे साथ रूबी उसको मारती है। पे लिफाफा चिपका दे, कान काट ले उसका। आराम से, अरे खुजली आ जाती है। तो देखो टॉय उसको ऐसा लग रहा होगा। उसका शील्ड के पीछे चिपकाती बैग के, ये जो कवर है ना शील्ड बोल रही, फिर उसमें से छुप के जाती है और फिर उसको मारती है। चलिए आ जाओ क्या? चलिए